तो गाइस ये डाइकिन का 2 टन का कैसेट एसी है। इसमें कस्टमर का कहना है ब्लोअर मोटर का बहुत आवाज़ आता है। तो अभी हम आए हैं, अभी हम इसको खोल वोल के सब अच्छे से चेक करेंगे। तो गाइस देखिए हम लोग ग्रिल को खोल रहे हैं अभी, ये फ़िल्टर वाली ग्रिल को हम लोग खोल लिए हैं। उसके बाद से चारों साइड से 4 स्क्रू लगे रहते हैं। देखिए पहले हम निकालेंगे डिस्प्ले का क्लिप निकाल। तो गाइस देखिए हम लोग कैसेट एसी का ग्रिल पूरा खोल दिए हैं अभी। उसके बाद हम लोग वायरिंग सब बारी बारी डिस्कनेक्ट करेंगे। तो देखिए हम लोग अभी वायरिंग डिस्कनेक्ट कर पहले चेक कर रहे हैं। इसमें कभी भी पहले चेक कर लेना चाहिए कि सप्लाई आ रहा है नहीं आ रहा है, एक बार चेक करके फिर वायर डिस्कनेक्ट करना चाहिए। तो अभी हम लोग पहले सीपी को डिस्कनेक्ट करेंगे, फिर लाइन 1 को कनेक्ट करेंगे, उसके बाद न्यूट्रल को, फिर उसके बाद अर्थिंग के वायर को डिस्कनेक्ट करेंगे। और डिस्कनेक्ट करने के बाद इसको अच्छे से टेपिंग कर देना चाहिए, क्योंकि कभी भी कोई गलती से भी चालू कर दिया तो इनके वायरिंग शॉर्ट नहीं होनी चाहिए। शॉर्ट होती है तो फिर बहुत प्रॉब्लम होता है। देखिए अभी वायरिंग डिस्कनेक्ट करने के बाद हम डिस्कनेक्ट कर रहे हैं इसका ट्रे, निकालेंगे पूरा ट्रे को अच्छे से। फिर उसके बाद ब्लोअर, पहले हम लोग ट्रे निकालना पड़ेगा इसलिए तभी ब्लोअर मोटर निकल पाएगा। तभी हम लोग ट्रे पूरा अच्छे से निकाल रहे, चारों साइड के पहले स्क्रू खोलेंगे हम अच्छे से। पूरा अच्छे से स्क्रू खोलने के बाद फिर चारों साइड में वैसे देखिए चारों स्क्रू खोलने के बाद हम चारों साइड से बॉडी को अच्छे से दबा के ट्रे को नीचे उतार लिए हैं। अभी हम इसके बाद अच्छे से फिर स्क्रू पाना लेके अभी हम मोटर के नट को खोलेंगे अच्छे से। अभी पहले हम वायरिंग सब सही से देख ले, चेक कर ले। देखिए मोटर नचा रहे, चल तो परफेक्ट रहा है, लेकिन आपको भी हम लोग खोल के दिखाते हैं, निकाल उतार के दिखाएंगे आपको। देखिए अभी हम लोग ये खोल रहे इसको, मोटर को नचा के खोलने से एकदम अच्छे से फटफट खुल जाता है नट ये। देखिए अभी हम लोग खोलेंगे और इसको आराम से हल्का सा पुश करके नीचे खींच लेने का। देखिए आराम से अभी ये निकल गए, ब्लोअर निकल गया है। अभी हम खोलेंगे उसके बाद से ब्लोअर मोटर को। तो देखिए अभी ब्लोअर मोटर का ये 3 नट इसमें लगे रहते हैं, 3 स्क्रू नट जैसे रहते हैं। अभी हम इसको थम करके स्क्रू ड्राइवर से अच्छे से खोलेंगे। कोई स्क्रू तो इतने टाइट होते हैं तो उसको स्क्रू पाने से खोलना चाहिए, नहीं तो इसका स्क्रू का मत्था है ना वो ख़राब हो जाता है। स्क्रू पाने से खोलना ज़्यादा बेटर रहेगा। लेकिन क्या मैंने पहले इसे खोलने की ट्राई किया, कोशिश किया खुलता है कि नहीं, तो देखिए इससे खुल गए बट एक नहीं खुलवा पा रहा था। इसके लिए हम उसको पानी से अच्छे से खोल के फिर स्क्रू ड्राइवर से खोलें। देखिए तो अभी ये खोल रहे हैं, दूसरा वाला भी स्क्रू खुल गया देखिए पूरा हमारा। अभी खुलने के बाद बचा था हमारा अर्थिंग का वायर 2, और उसके बाद जिससे वायर आया था। तो अभी हम अर्थिंग का वायर एक एक करके खोल लेंगे अच्छे से। एक अर्थिंग का स्क्रू खुल गया है, अभी हम दूसरा खोलेंगे। देखिए अभी हम दूसरा भी खोल लिया अच्छे से। फिर उसके बाद बचता है ये जहाँ से वायर गया था वहाँ की एक बॉडी लोखंड पट्टी रहती है बॉडी की एक, जिससे वायर जाता है, वो वायर इधर उधर ना हो इसके लिए। ब्लोअर चलेगा नहीं तो फंस जाएगा उसमें, इसके लिए दिए रहते हैं ये। तो ये अभी हम खोल के ये भी निकाल लिए मोटर को, और हम अभी अच्छे से निकाल लिए। देखिए पूरा ये खुल गया है। खुलने इसकी सर्विसिंग भी करनी पड़ेगी, काफ़ी गंदी तो हो गई है ये। इसकी सर्विसिंग में देखिए पूरा खुलने के बाद कैसा दिख रहा है कैसे कैसे। तो गाइस देखिए ब्लोअर मोटर निकाल लिया पूरा, ये हम लोग यहाँ पे हाथ से घुमा के दिखाएंगे आपको कितना ये आवाज़ करता है। तो देखिए कितना आवाज़ करता है ये। अब इसको हम लोग रिपेयर के लिए दुकान पे देंगे। ओके।